वेलकम टू माय चैनल होमियो डॉक्टर हुमा। मैं अपने चैनल पे आप सबको वेलकम कहती हूँ, नए आने वाले तमाम व्यूवर्स को वेलकम कहती हूँ और टाइम टू टाइम इंफॉर्मेटिव वीडियोस शेयर करते रहते हैं और आपकी रिक्वेस्ट का भी ख्याल किया जाता है। आज की वीडियो ऑन रिक्वेस्ट है। मैं हूँ आपकी डॉक्टर हुमा चिश्ती, वाइस प्रेसिडेंट कम्युनिटी ऑफ होम्योपैथ पाकिस्तान। आज की जो वीडियो है वो इंफॉर्मेटिव वीडियो है, अवेयरनेस के हवाले से है। बात करेंगे हम कॉर्डिया मिक्सा के हवाले से। इससे हमारी होम्योपैथी की मेडिसिन्स भी तैयार की जाती हैं। ये एक फ्रूट है जिसके बारे में आपसे बात करूंगी। इसे ब्लूबेरी भी कहा जाता है और उर्दू में इसका नाम लसूड़ा होता है। लसूड़े के हवाले से बात करेंगे तो सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स के हवाले से आपको बताती चलूँ कि इसमें कौन से अज्जा शामिल होते हैं। एक तो देखिए इसमें ट्रीटर पिन्स होते हैं, फिर बायो एक्टिव कंपाउंड्स होते हैं, कुछ टेनिस होता है। इसके अलावा इसके अंदर फैटी एसिड्स भी होते हैं और अल्कलाइड्स भी होते हैं। डियर व्यूअर्स, ये वीडियो ऑन रिक्वेस्ट है और आपको बताते चलूँ कि कॉर्डिया मिक्सा जो फ्रूट है ये सब्ज़ रंग का फ्रूट होता है, यानी इसका जो फल होता है सब्ज़ होता है और सब्ज़ ही जो है वो अचार के लिए अमूमन इस्तेमाल किया जाता है। इसको अचार की सूरत में भी खाया जाता है, इसको एज ए फ्रूट भी खाया जाता है। एज ए फ्रूट पकने के बाद ये ऑरेंज इन कलर होता है, यानी कि ये नारंगी से रंग का ऑरेंज कलर का फल होता है और इंतहाई शीरीं इसका टेस्ट होता है। जबकि जब ये कच्चा होता है तो इसका टेस्ट कुछ डिफरेंट होता है, यानी सब्ज़ रंग की हालत में और होता है, पकने के बाद ये ऑरेंज होता है और ये इंतहाई लेसदार किस्म का जो है वो फल होता है। लसूड़े के फ़वाइद के हवाले से बात करती चलूँ, आपको बताती हूँ कि स्पेशली ये जो है वेरी यूज़फुल फॉर ब्रोंकियल इन्फ्लेमेशन। सांस की जो इन्फ्लेमेशन होती है, सांस की जो बीमारियाँ होती हैं, लाइक दमा जो प्रॉब्लम है, एज़मेटिक कंडीशंस में बहुत ही बेहतरीन काम करता है क्योंकि ये सांस की नालियों को डायलेट करता है, खोलता है और बलगम का जो अखराज होता है उसमें काफ़ी मददगार होता है। ना सिर्फ ये बल्कि खांसी और ज़ुकाम में बहुत अच्छा काम करता है और फिर ये बदहज़मी की जो अलामात होती हैं उनमें भी बहुत बेहतरीन होता है क्योंकि ये डाइजेस्टिव ट्रैक के ऊपर भी काम करता है और हाजमे को बढ़ाता है। इस तरह से बदहज़मी की जो हालत है वो ठीक हो जाती है, डाइजेशन ठीक होती है ना। चूँकि डाइजेशन ये ठीक करता है तो डेफिनेटली कब्ज़ के प्रॉब्लम को भी रिलीफ देता है, बिकॉज़ ये रिच इन फाइबर भी है। और कैंसर के हवाले से आपको बताती चलूँ, इसके अंदर ऑक्सीडेटिव क्योर मौजूद होती है और ये जो है वो दिल की बीमारियों के लिए भी बहुत ही बेहतरीन होता है क्योंकि आर्थरोस्क्लेरोसिस की तरफ नहीं जाने देता। ये दिल की कंडीशन जो होती है उसको रेगुलर रखता है। शुगर पेशेंट्स के लिए बहुत ही बेहतरीन है और ये रिसर्च में देखा गया है कि ब्लड शुगर रेगुलेशन के सिलसिले में लसूड़ा बहुत ही मददगार होता है। इसके अलावा स्किन के हवाले से आपको बताती चलूँ कि जिल्द के अमराज जो होते हैं बिकॉज़ ऑफ माइक्रोबियल क्वालिटीज़, क्योंकि इसके अंदर माइक्रोबियल क्वालिटीज़ होती हैं और ये छोटी छोटी जो माइक्रोब्स होते हैं उनको किल करता है, एनाल्जेसिक होता है, दर्द को दूर करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी क्वालिटीज़ होती हैं इसके अंदर, यानी स्टार्टिंग में ही मैंने बताया कि सोजिश की जो अलामात होती हैं उनको ये ठीक करता है और इट्स वेरी एक्सीलेंट एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैविंग। तो इसमें क्या है कि फ्री रेडिकल्स को ये बेअसर कर देता है और इस तरह से जो इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं वो प्रॉपरली वर्क करती हैं और एनाल्जेसिक होता है तो इसलिए मेंस्ट्रुअल जो पेन्स होती हैं उनमें भी बहुत बेहतरीन होता है। इसके जो पत्ते होते हैं और उसकी जो छाल होती है, बार्क जिसे कहा जाता है, उसका कहवा बनाया कि अगर पिया जाए तो ये टूथेक को रिलीव करता है, यानी दांतों की तकलीफ़ को दूर करता है और इसी तरह से ये बॉडी को स्ट्रेंथ भी करता है। ये आपको बताती चलूँ क्योंकि इट्स अ गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन। इसमें प्रोटीन भी काफ़ी होती है, कार्ब्स भी काफ़ी होते हैं, फाइबर होता है, कैल्शियम होती है इसके अंदर, फास्फोरस और आयरन की काफ़ी मिकदार होती है।
एंटी फंगल क्वालिटीज़ है इसके अंदर, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी वायरल है, तो लिहाजा इसका इस्तेमाल जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और जहाँ मैं स्किन के हवाले से बात कर रही थी कि ज़ख़म और अल्सरेटिव कंडीशन अगर हो जाती है तो इसके जो लीव्स होते हैं अगर उसका पेस्ट बनाकर ज़ख़मों पे लगाया जाए तो इन्फेक्शन को दूर करता है और रिलीफ भी देता है। एक्जिमा और डर्माटाइटिस के सिलसिले में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। आर्थराइटिक कंडीशंस में बहुत अच्छा काम करता है। इसका अर्क बनाकर दिया जाता है और वो जोड़ों के दर्द में बहुत ही फ़ायदा देता है। जहाँ बहुत सारी क्वालिटीज़ इसमें मौजूद है, इसमें एंटी पैरासाइटिक क्वालिटी है, एंटी सेक्टिसाइडल क्वालिटी है और यानी कि जरासीम कुश जो क्वालिटीज़ होती है वो मौजूद है इसके अंदर। फिर कार्डियोवैस्कुलर जो है वो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक के ऊपर। ये 3 एक चीज़ें हैं जो बहुत ही बेहतरीन है और प्रोटेक्टिव इफ़ेक्ट्स इसके अंदर मौजूद होते हैं। तो ये एट दी लास्ट आपको बताती चलूँ कि ना सिर्फ ये एज़ ए फ्रूट बहुत अच्छा है बल्कि एज़ ए पिकल इसको जब ये इस्तेमाल करते हैं अचार के तौर पे तो ये हाजमे के लिए बेहतरीन होता है और इसको अपनी ग़िज़ा में शामिल कीजिए। एवरग्रीन प्लांट है, तमाम साल मौजूद होता है। तो नाज़रीन आज के लिए इतना ही, किसी नेक्स्ट टॉपिक तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।